मुत्तहिदा के कायद अल्ताफ हुसैन ने धमाकों की शदीद मजम्मत करते हुए मुल्जिमान की फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा किया। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन ने इस्लामाबाद में होने वाले 2 बम धमाकों की सख्त तरीन अल्फाज में मजम्मत की है। एक बयान में अल्ताफ हुसैन ने कहा है कि दहशत गर्द अपने मजमूम मकासद के तहत बम धमाके कत्ल गारत कर रहे हैं और सिक्योरिटी एहलकारों और मासूम शहरियों को खून में नहला रहे हैं। उन्होंने कहा कि दहशत गर्दी के इस चैलेंज से निपटने के लिए अवाम पुलिस और सिक्योरिटी इदारों के साथ भरपूर ताउन करें। अल्ताफ हुसैन ने अवाम से अपील की कि वो दहशत गर्दी के वाक़यात की रोकथाम के लिए अपने इलाकों में मोहल्ला कमेटियां बनाएं। ये मुत्तहिदा कौम मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन ने इस्लामाबाद बम धमाकों की मजम्मत करते हुए कहा है कि दहशतगर्द मुल्क को कौम के खुले दुश्मन हैं। लंदन से जारी अपने एक बयान में अल्ताफ हुसैन ने कहा है कि दहशतगर्द अपने मजमूम मकासद के लिए मुल्क भर में बम धमाके कर रहे हैं और सिक्योरिटी एहलकारों और मासूम शहरियों को खाको खून में नहला रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि दहशतगर्दी के इस चैलेंज से निपटने के लिए अवाम भी पुलिस और सिक्योरिटी इदारों से भरपूर ताउन करें। अल्ताफ हुसैन ने अवाम से अपील की है कि वो दहशतगर्दी के वाक़यात की रोकथाम के लिए अपने इलाकों में मोहल्ला कमेटियां बना दें और किसी मशकूक अशिया या अफराद पर कड़ी नजर रखें।